गुड मॉर्निंग केमती अच्छा समस्ते यहीटा गोटे आमर छोट राइड मोर नुआ इंटरसेप्टर 650 फर्स्ट राइड ऑफिशियल राइड हूँ आमर ब्रो सहित इंटरसेप्टर 650 एंड देखंतु आर हैंडलिंग हेरिका बहुत भल मुझे एक्सपेक्ट भी करना ये रॉयल एनफील्ड एमती एते बढ़िया रिफाइंड बाइक बाहर कर मु सब बेले जापानीज ही चलाऊली एंड माइंड ब्लोइंग इट्स ए वेरी गुड बाइक एंड मु एटा पूरा मॉडिफाइड कर सारी इट्स टोटली मॉडिफाइड एंड इट्स लाइक माने फर्स्ट इन ओडिशा एमती कराई फ्रॉम लुक्स टू द इंजन माने इंजन पर्यंत सब मॉडिफाइड अच्छी एंड फर्स्ट मॉडिफिकेशन भी मते 500 किलोमीटर्स रे ही हैला देखो तो वीडियो आगु को अच्छी पूरा लाइनअप रो वीडियोटा अच्छी देखिए एंजॉय आउ समस्ते पचारती कि सबु बेले पूरी पिपिली कौन पे कि जाओ किसी सेमती किसी रीजन नहीं बट सबु दिन काम कर सारा पर गोटे दिन तो एटलिस्ट भिड़े न जाइकी सका उठिकी आराम से टिके गोटे फांका रास्तार जावाई कि सहीटा हूँ मोटिव एपट रास्ता प्राय फांका थाए तो सब प्राय राइडर यही रूट को ही प्रिफर करती यहाँ टिके सेफ एंड फांका थाए तो से कि आम एपटे प्राय राइड करूँ आउ आर पटे तो कटक हरिका सेपट पटे बहुत भिड़ डाइवर्सन्स देन खोर्धा पटे भी से बहुत काम चलती से सब हो सारापर रूट चेंज हम बट फॉर द टाइम एपटे ही चलती जो निंजा 650 टा जाऊँगी बापरे कि साउंड से फुल सिस्टम एक्रा लगे एते साउंड जे माने नियर अबाउट 200 मीटर्स पर्यंत आर साउंड शुआ 650 भी एते एमती साउंड मते नॉर्मली बेसी साउंड आउट लगे तो से टाइम देखो तो अभी लाइन अप 650 कथा कहूँ एटा हूँ जेजेर बाइक ये तो आम जी भाई बाइक गोल्ड रिंग 1 एंड समथिंग मुझे जाननी डिटेल एत जाननी यहाँ हूँ दिव्यन बाइक एटा मोर इंटरसेप्टर सनस्ट्रीट देखो मॉडिफिकेशन हेडलाइट पूरा देखो आप मुझे डिटेल वीडियो देवी यहाँ गोटे दिव्यन छोट राइड नहीं कि आसला टेस्ट राइड करी हाँ थैंक यू